So you know that I'm doing history prerequisite questions from State Public Service Commissions. So in last video we have completed the questions of Indus Valley Civilization from the ancient history. Today we are going to start a new chapter which is Vedic Age. So now from this video we'll do the questions of Vedic Age. Okay, and I'm dealing last 30 year questions. Fine. This is about myself. So let's see. Today's question from the Vedic Age. Okay, so the term Aryan denotes an ethnic group, nomadic people, or speech group, or superior race. अब ये जो the term Aryan denotes a superior race. Okay, answer is D. Aryan is a term meaning noble, which was used as a self-designation by Indo-Iranian people. In classic Sanskrit, the word Arya means a nobleman. Okay, the word was used by people of Vedic period in India as in an ethnic label for themselves. ठीक है, खुद खुद ही बोल दिया था कि हम लोग नोबल हैं. As to refer noble class. The scholars point out that even in ancient time, the idea of being an Aryan was religious, culture, linguistic, not racial. Okay, so it was a superior group. So that's why the answer is D. Meaning of term Arya is in classical Sanskrit is believe in God, or hereditary caste. A belief in particular reason, a noble man. So you know, if you see the explanation of the previous question, so the Arya is stand for a noble man. They themselves given the title of noble man. Arya, they were Iranian people. So the answer is D. Next, which one of the following is the oldest way? Yajurved, Rigved, Samved, Atharved. So oldest हमारा Rigved है. So Rigved is the oldest Ved. In Indian literature, Vedas are the most ancient scripture, which are famous in the name, namely Rigved, Yajurved, Samved, and Atharved. Rigved is the most important and the oldest among all of them. Okay. Tri is the name for three Vedas, Dharma, Sangha, Buddha, three group of Hindu, three seasons. Obviously, बात हम लोग वेदा पढ़ रहे हैं तो ये वेद वाला ही क्वेश्चन होगा, आंसर होगा थ्री वेदा. सो ऋग्वेद, यजुर्वेद एंड सामवेद, ये तीनों को बोलते हैं called Veda Trai or simply Trai. So the answer is A. Next, in which Vedic text the term Varna is found referred for the first time? Rigved, Atharved, Samved, Yajurved. तो ये जो है हमारा term Varna found refer for the first time in Rigveda. The Varna have been known from Rigveda since a hymn in the Rigveda portrays the Brahmin, priest, the Kshatriya, noble, the Vaisya, common, commoner, and the Sudra, servant. ये चार तरीके का वर्णा बताया गया उसमें. Okay. ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र, वैश्य, शूद्र ऐसा बोलता है. बचपन में हम लोग सुने होंगे इसको. इज यूज्ड फूड एट क्रिएशन फ्रॉम द माउथ, आर्म, थिंग्स एंड द फीट ऑफ द प्रीमेबल पर्सन. ओके, पुरुषा. ऑल दो द लिटरल मीनिंग ऑफ द वर्ड वर्ण इन कलर और क्लास इन संस्कृत. ठीक है, वर्णा मतलब वही कलर और क्लास इन संस्कृत ऐसा बोलते हैं.
दिस हैज बीन मेंशन इन द ऋग्वेद दैट इज ब्राह्मण क्षत्रिय शूद्र वैश्य शूद्र दिस आर द वर्ण द पुरुष सूक्त द पुरुष सूक्त रिलेटेड टू वर्ण सिस्टम इज ओरिजिनली फाउंड इन अब इसका आंसर सिंपल हो गया पिछले क्वेश्चन के हिसाब से अथर्ववेद सामवेद ऋग्वेद मनुस्मृति नन ऑफ दिस ऑब्वियसली बात है सो पुरुष सूक्त इज रिलेटेड टू ऋग्वेद ऋग्वेद मैच लिस्ट करना हमें अथर्वेद ऋग्वेद यजुर्वेद सामवेद गॉड ग्रेस सेक्रीफाइस मेडिसिन म्यूजिक अब किस में क्या दिया हुआ है वो सब हमें बताना है तो देखिए जो हमारा अथर्ववेद है ओके ये इसमें मेडिसिन के बारे में है ऋग्वेद है वो गॉड ग्रेस के बारे में है ओके हिम्स दिए हुए उसमें मंत्र दिए हुए भगवान के बारे में यजुर्वेद जो है वो सेक्रीफाइस के लिए है ठीक है और सामवेद है वो म्यूजिक के लिए है ठीक है सो इस हिसाब से आंसर हो जाएगा ए सो यजुर्वेद मेडिसिन ऋग्वेद गॉड ग्रेस ऋग्वेद गॉड ग्रेस यजुर्वेद सेक्रीफाइस सामवेद म्यूजिक फिर से मैच करना ओके सो ऋग्वेद यजुर्वेद सामवेद अथर्ववेद म्यूजिकल हिम्स हिम्स एंड रिचुअल्स चार्म्स एंड स्पेल्स हिम्स एंड प्रेयर्स ओके देखिए दोनों UPPCS में आया हुआ अलग अलग एग्जाम में यूपी के ये UPPCS का क्वेश्चन है यूपी का कोई अलग एग्जाम है सो देखिए ऋग्वेद इट इज हिम्स एंड प्रेयर्स ठीक है गॉड ग्रेस पिछले वाले क्वेश्चन में देखा था यजुर्वेद हिम्स एंड रिचुअल सेक्रीफाइस के बारे में बता रहा था सामवेद म्यूजिकल ओके म्यूजिकल पिछले वाले क्वेश्चन में देखा था अथर्ववेद चार्म एंड स्पेल सो द आंसर इज ए एक याद रखो उसके बाद याद हो जाएगा ऋग्वेद कंसिस्ट ऑफ 1028 हिम्स एंड 10,552 मंत्रास यजुर्वेद कंसिस्ट द डिस्क्रिप्शन ऑफ स्तोत्रास एंड रिचुअल्स द सामवेद कंसिस्ट ऑफ मेनी हिम्स विच आर टेकन फ्रॉम ऋग्वेद सामवेद के जो है वो ऋग्वेद से लिए गए हैं आर द इंडीड लिरिकल एंड मेलोडियस द अथर्ववेद कंसिस्ट अ लॉट ऑफ नॉलेज ऑफ द फिजिकल वर्ल्ड एंड स्पिरिचुअलिटी ओके सो द आंसर इज ए ऋग्वेद इज कलेक्शन ऑफ हिम्स कलेक्शन ऑफ स्टोरीज कलेक्शन ऑफ वर्ड कलेक्शन ऑफ वार टेक्स्ट ऑफ वार सो यू कैन आंसर दिस क्वेश्चन सो ऋग्वेद इज अ कलेक्शन ऑफ हिम्स ओके द ऋग्वेद इज एन एंशिएंट कलेक्टर ऑफ वैदिक संस्कृत हिम्स इट कंसिस्ट ऑफ थाउजेंड ऑफ सच नो अभी इससे पहले वाले हम देखा था ना 1028 एंड 10,000 उतने हिम्स हैं एंड 10,552 मंत्रास इज देयर इन द ऋग्वेद इटसेल्फ सोचो कितना मोटा बड़ा होगा कितने वॉल्यूम होंगे इसके ऑफ सेवरल सीरीज मैंने इसको देखा नहीं अभी तक ईच हिम्स एवरेजिंग अराउंड 10 वर्स इट इज़ वन ऑफ द फोर कैनोनिकल स्केयर टेक्स्ट श्रुति ऑफ हिंदुज्म नोन एज वेदास ओके सो द आंसर इज ए